बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम बहन भाइयों को खुश आमदीद। मैं हूँ डॉक्टर इशरत बादशाह, जो आपकी खिदमत में आज मेडिसन लेके हाज़िर हुआ। वो है ब्रेकिल सिरप। खुश्क खांसी के लिए बहुत ही मुफीद है, बड़ों के लिए छोटों के लिए कामन है। इसका तरीका इस्तेमाल गाइस ये वाला है कि 2 चम्मच बड़ों के लिए 2 चम्मच सुबह दोपहर शाम नीम गर्म पानी में मिला के पीना है। छोटे बच्चों के लिए 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम। नेक्स्ट जो है, बाकी इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, प्योर होम्यो मेडिसन है। नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो करें। आपकी सब दोस्तों बहन भाइयों को बहुत बड़ा शुक्रिया, बहुत बड़ी मेहरबानी। दुआ में याद कीजिएगा। वस्सलाम, थैंक्स।